So moving forward, now we have among us Major General Dr. Atul Bajpayee sir, Honorable Chief Vice Chancellor MGUG. I'd like to request our respected Principal sir and Honorable Chief Guest sir to please come on to the stage and sir, please felicitate sir with respected certificate and memento of honor. So now we'll continue the session. I'd like to request sir to please come on to the stage and inspire us on today's topic of biomedical waste management. Thank you. Thank you. आप लोगों में से कितने ऐसे हैं जो गोरखपुर के बाहर के, अधिकतर गोरखपुर के बाहर के? गोरखपुर में कितने? अच्छा, द फर्स्ट थिंग व्हेन यू आर सेलेक्टेड टू दिस हॉस्पिटल, दिस आयुर्वेदिक कॉलेज, व्हाट थिंग केम इन योर माइंड? व्हाट थिंग केम इन योर माइंड व्हेन यू वर asked to come to the Gorakhpur? Before Yogi Adityanath, there is some fear factor also. First thing people said, case of Gorakhpur means encephalitis. Is it or not? The first thing, if you listen about Gorakhpur, this means ke our in our back of mind, it is always there that if you are entering the Gorakhpur, this means you are entering the zone of the encephalitis. So today I will not talk about the biomedical waste. I will just speak about the journey of the encephalitis in this area. Okay. Anybody having any idea what encephalitis looks like? What is encephalitis? Bolo beta. Anybody else? What we call the skull in Sanskrit language? Kapal. आप सुना सबने होगा, लेकिन मैं फिर से बता दूं, कपाल। तो कुछ लोग इसको इंसेफलाइटिस बोलते हैं, कुछ बोलते हैं इनकेफलाइटिस, बट करेक्ट वर्ड इज द इनकेफलाइटिस। व्हाई? बिकॉज इट इज रिलेटेड विद द कपाल, विद द स्कल। एंड हम लोग सफाल नहीं बोलते, कपाल को कपाल बोलते हैं, इसलिए ये जो हेड है, एनीथिंग रिलेटेड हेयर, इट इज ए cephalic thing. And itis means infection. Anything which ends with the itis, this means there is some infection. So bachcho, kareeb 1956 mein first time in India the epidemic of the encephalitis started. And that started from Tamil Nadu. That infection came from African country to the Tamil Nadu, and it started spreading there. It there's nothing to write. I'm just telling you because you will read this thing in detail later on. So why, how we have overcome this problem? For that we will say, we will speak for short period, not much. So 1956 they started the encephalitis in the Tamil Nadu, and along the coastal area
what is the coastal area along the eastern coastal area of the India? Yeah, basically Andhra Pradesh. So from Tamil Nadu, it moved to the Andhra Pradesh. Andhra Pradesh, it moved to the Pashchim Bengal. Pashchim Bengal, it moved to Bihar and came to the Gorakhpur zone. Due to some factor, it got eliminated, not eliminated, it got contained in the lower zone. But in the Gorakhpur zone, it started spreading like anything. Why? You know how the, what is the causative factor for the encephalitis? It's a virus disease, arbovirus disease. Arbo means जो आर्थोपॉड बोर्न होते हैं उनको अरबो बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो वायरल, ये इसका जो वायरस होता है इनकेफेलाइटिस का, वो मच्छर से फैलता है। और चूंकि इस एरिया में अभी आप लोग देखोगे तो बहुत सारे आपके क्या है, नदियां हैं, तो यहाँ पहले फ्लड भी बहुत आते थे। अब तो काफ़ी सिस्टम अच्छे हो गए हैं, पहले फ्लड बहुत आते थे। जब फ्लड ज़्यादा आते हैं तो क्या होता है, थोड़ा थोड़ा पानी इकट्ठा हो जाता है जगह जगह पे, और यहाँ पे इसका जो मच्छर है वो बहुत तेज़ी से ब्रीड करता था, और वो मच्छर ही रिस्पॉन्सिबल होता है आपका वायरस को स्प्रेड करने के लिए। सेकेंडली, आप लोग नोट करोगे कि यहाँ पे बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जो यहाँ से मूव करती है। माइग्रेटरी बर्ड देखी आप लोगों ने कोई? किसके से नहीं देखी, हाथ खड़ा करे जिसने नहीं देखी है। होते नहीं कई, आप चिड़िया होती हैं जो लाइन से उड़ती हैं, आला माइग्रेटरी बर्ड, दे कैरी द इंफेक्शन एंड दे आल्सो स्प्रेड इट नॉट अमंग्स द ह्यूमन बीइंग बट टू द अदर वेक्टर। दे इज वन वेक्टर विच वी कॉल पिग, जो होता है ना सुअर, उसके अंदर खासियत क्या है, क्या खासियत है पिग में, कोई बताएगा? कि ये इसके अंदर इतनी फैट की मोटी लेयर होती है पिग में कि जितने भी इन्फेक्शन होते हैं वो उसके फैट के अंदर छुप जाते हैं। और जैसे खरल होती नहीं, खरल, खरल देखी है किसी ने? अरे जो दवाइयाँ कूटते नहीं हम लोग, मिक्सी की तरह, मिक्सी की तरह इस कई कई बैक्टीरिया टाइप के वायरस को आपस में रखती है और आपस में मिलाती रहती है, तो वायरस का जो म्यूटेशन होता है वो उसके अंदर होता है। यहाँ पे माइग्रेट बर्ड्स के माइग्रेटरी रूट में भी था, और चूंकि गोरखपुर उस समय पिछड़ा एरिया था, तो जब पिछड़ा एरिया होता तो यहाँ पे लोग पिगरीज को बहुत पालते हैं, पालते थे पहले, और वहाँ से वो वायरस का म्यूटेशन करने का एक तरीका एक बढ़िया बनता है। समझ में आ रहा है भाई? मैं इसलिए बता रहा हूँ कि यहाँ बाकी हिस्से में नीचे बस्तक चला गया, लेकिन यहाँ पे आके क्या क्या फैक्टर हो गए? एक तो पानी का जमाव हो गया, फ्लड का, फ्लड प्रोन एरिया था ये, दूसरा यहाँ पे पिगरी थी, तीसरा माइग्रेटरी बर्ड्स के रूप में था, ठीक है, चौथा लोग यहाँ पर गरीब थे तो उनको बाहर कोई मच्छरदानी वगैरह या मॉस्किटोज के खिलाफ उनको कोई नॉलेज नहीं थी, और थी भी तो बेचारे कुछ नहीं कर सकते थे तो वहाँ पड़े रहते थे। फर्स्ट एपिडेमिक हुआ, और उस पहला एपिडेमिक जो हमारा हुआ वो 1976 में रिकॉर्ड हुआ यहाँ। 1976 में जो एपिडेमिक हुआ तो करीब एक महीने के अंदर 40,000 बच्चे मर गए। जो मर गए वो भी बहुत दुख की बात है, लेकिन जो बच गए उनकी हालत और भी खराब हो गई।
आप समझ रहे हैं, क्योंकि इंसेफेलाइटिस में क्या होता है, जो ब्रेन के अंदर जो सब्सटेंस होता है उसका इन्फेक्शन होता है, और उस इन्फेक्शन में पस पड़ जाता है जगह जगह पे। जब ये पस पड़ जाता है तो वो ब्रेन का हिस्सा वो डेड हो जाता है। और मान लो जहाँ पे आप लोग अभी डिटेल में जब ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे, तो जहाँ जहाँ हम लोग के सर्किट होते हैं ब्रेन के, जो जो जहाँ से ब्रेन की इम्पल्सेस जाती हैं वो टूट जाते हैं जब, तो बच्चा पैरालाइज हो जाता है, मेंटली रिटार्डेड हो सकता है, और क्या क्या हो सकता है। ब्रेन के ब्रेन इज द बॉस, ब्रेन गड़बड़ है तो सब कुछ गड़बड़ है, तो और क्या कर सकता है वो। यू नेम ए थिंग एंड इट कैन कॉज हैवक। सो 40,000 चाइल्ड दे चाइल्ड डाइड इन द फर्स्ट वेव ऑफ द इन्फेक्शन एपिडेमिक इन 1974, एंड इट लास्टेड फॉर 1976। आफ्टर 2 ईयर्स अगेन देयर वाज वेव ऑफ द इंसेफेलाइटिस, दैट किल्ड अगेन थाउजेंड्स ऑफ चिल्ड्रन। सो दैट वॉज द स्टेटस। सो इफ यू गॉट फियरफुल आइडिया फ्रॉम योर पेरेंट्स और समबडी एल्स दैट इफ यू आर गोइंग टू गोरखपुर यू माइट सी द इंसेफेलाइटिस, इट वॉज ट्रू, इट वॉज ट्रू बट नॉट नाउ। सो वी स्टार्टेड डूइंग समथिंग टू कंटेन इट, टू रिमूव इट। नाउ फर्स्ट थिंग केम इन अवर माइंड वॉज द टू टेल पीपुल यस इट इज ए पब्लिक हेल्थ इंपॉर्टेंस। वॉट हैपन्स, देखो ऐसा होता है बच्चे, यदि आपके सामने दिख रहा है कि आपको कोई चीज चाहिए, मान लो कॉपी चाहिए आपको, आप यदि आपने हमसे नहीं कहा तो हमें पता ही नहीं लगेगा। तो ये अवेयरनेस करना बहुत जरूरी होता है कि हाँ सब एक खतरनाक चीज होती है। और ये अवेयरनेस करने का पहला पर्सन जो यहाँ पे था, जो पहला पर्सन जिसने स्टार्टेड सेइंग कि साहब ये इनकेफेलाइटिस से बचाना है बच्चों को, अननेसेसरी डेथ हो रही है, लाखों बच्चे पैरालाइज हो रहे हैं, जिंदगी भर के लिए वो एक दिक्कत डाल रहे हैं सोसाइटी के ऊपर और फैमिली के ऊपर, तो वो थे श्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज। उन्होंने 1996 में फर्स्ट टाइम उन्होंने कहा कि नहीं, एनफ इज एनफ, और हमको यहाँ पे इसको हटाना है। यू गॉट द पॉइंट। पहला एपिडेमिक कब हुआ यहाँ पे, 76 में। बीच में कई लोगों ने प्रयास किया, ऐसा नहीं कि नहीं होता है, लेकिन इफेक्टिव प्रयास नहीं हुआ। उन्होंने पार्लियामेंट में इसका प्रश्न उठाया, और आप उसकी पार्लियामेंट प्रोसीडिंग देखेंगे तो काफी अच्छे तरीके से उन्होंने प्रभावी ढंग से लोगों को बताया कि साहब हम इसका करना है, हमको करना क्या है। तो पहली चीज जो आई मन में कि हमारे यहाँ पे बच्चों के इलाज के लिए हर पीएससी लेवल पे एक नियोनेटल आईसीयू, बच्चों का जो आईसीयू होता है वो बनना है, ये हुआ। और जो बच्चे, क्योंकि हर आदमी के लिए अस्पताल आना मुश्किल होता है, तो नियोनेटल आईसीयू अस्पताल हर पीएससी लेवल पे बन जाए, और सारे बच्चे जो हैं वो उनको वैक्सीनेशन मिल जाए। अब इसका रिजल्ट ये रहा कि 1996 में उन्होंने जब किया तो किसी ने ज्यादा भाव वो नहीं दिया, फिर उन्होंने काफी जुलूस निकाले, काफी लोगों को मोबिलाइज किया। 2002 में उन्होंने केवल 1 लाख डोज जापानी इंसेफेलाइटिस वैक्सीन की लोगों को दी, समझे। अब 1 लाख से क्या होता, जिसकी आबादी जहां पे 2-3 करोड़ हो वहां पे 1 लाख से क्या होता, क्योंकि गोरखपुर अकेला नहीं था, गोरखपुर, देवरिया,
सिद्धार्थ नगर बस्ती ये सब एरिया में फैला हुआ था। तो उन्होंने फिर उसकी डोज बढ़वाई और पहली वैक्सीन जो हमारी आई लगने लगी वो 2004 में लगी, और फिर उसे कुछ साइड इफेक्ट हुए थे वैक्सीन के, तो 2006 में फिर वो वैक्सीन वो चेंज करी गई। इन द मीन टाइम जो हमारे अस्पताल जो पेरीफरी में आईसीयू बन गए, लेकिन उनकी कैपेसिटी भी लिमिटेड थी, डॉक्टर नहीं मिल रहे थे, जो डॉक्टर थे वो एनआईसीयू के लिए ट्रेंड नहीं थे, बच्चों वाली आईसीयू के लिए, तो उनके लिए इक्विपमेंट लगा दिए गए, लेकिन इक्विपमेंट चलाने वाला नहीं मिल रहा था। तो फिर वहाँ से किया गया कि फास्ट रेफरल सिस्टम, और गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में एक बिल्डिंग बनाई गई जो कि जो भी बच्चा का फर्स्ट सिम्टम्स हो, फर्स्ट सिम्टम्स क्या होता था, उसमें हाई ग्रेड फीवर, गर्दन को अकड़ना, और उसके बाद में बच्चे को झटके आना, झटके आने के साथ ही उसकी आंखें ड्रॉप होने लगती थी, और वो यदि इलाज नहीं किया तो करीब 5-6 दिन के अंदर उसकी डेथ हो जाती थी। तो इस तरह से यह शुरू के दिनों में चलता रहा, और बाई 2014 तक, 2014 तक जो इलाज था वो हम लोगों ने इस तरह से किया, और वी वर एबल टू रिड्यूस द केसेस, काफ़ी कम हुए। लेकिन इसके बावजूद जब 2014 आ गया तो मूल समस्या क्या थी, मूल समस्या थी आपकी फ्लड, बेसिकली उसी के मारे से रुका था, बाढ़ों बाढ़ के मारे। दूसरा था माइग्रेटरी बर्ड, तीसरा था पिगरी। तो जितने भी ये जोन थे, जब 2017 में महाराज जी की सरकार आई तो उन्होंने पहला काम ये किया कि इन जो मूल समस्या है इसको एड्रेस करो, और वहाँ पे हम लोगों ने इसका इलाज चालू किया पिगरी का। पिगरी का क्या इलाज करेंगे हम लोग, बताया नहीं कि पिगरी के लिए जरूरी है, पिगरी जो होता नहीं उसके अंदर वायरस आना चाहिए, तो उसको कवर कर दिया या उसका बहुत ऑर्गेनाइज वे में कर दिया। पहले था नहीं कि हर घर के पीछे 15-20 सुअर पाले हुए थे, उन सबको हटा दिया गया, उनको हटा के हम लोगों ने एक ऑर्गेनाइज तरीके से काम चालू किया, तो वहाँ पे पिगरी को एड्रेस हो गया। दूसरा था जो रेफरल सिस्टम था वो फास्ट कर दिया गया। पहले यहाँ पे क्योंकि एक ही जगह था गोरखपुर बीआरडी मेडिकल कॉलेज में अस्पताल इसका, तो उस अस्पताल से बचाने के लिए ठीक है, वहाँ पर क्या था कि दुनिया सारी जगह से लोग वहीं आने लगे थे, उनको बचाने के लिए हम लोगों ने पेरीफरी में और हॉस्पिटल बनाए, और हर अस्पताल में इनकेफेलाइटिस वार्ड बनाया ठीक। और आज की डेट ये है कि यहाँ पर केसेस, ऐसा नहीं कि केस बिल्कुल ही ख़त्म हो गए, केस हो रहे हैं लेकिन डेथ नहीं हो रही है। जहाँ पे 40,000 से 50,000 बच्चे हर साल मरते थे, वहाँ पे अब 4 साल से अभी तक किसी की डेथ नहीं हुई। तो ये हम एक हिस्ट्री बता रहे हैं आपको, रूट कैसे रहा है। जब आपको इनकेफेलाइटिस के बारे में पढ़ाया जाएगा तो ये बताना बहुत ज़रूरी है कि अनटिलनेस गवर्नमेंट इज इन्वॉल्व प्रॉपरली और तो ये मुश्किल होता है। अब कोई भी चेन में आप आयुर्वेद से, आप लोग जैसे आयुर्वेद के हैं, कोई आपको ऐसा फूल है जो कि मॉस्किटो को रिपेल करता हो, या कोई सब्सटेंस का नाम लो, बोलो बेटा, बहुत बढ़िया। सिट्रोनेला बहुत इफेक्टिव, अच्छा काम करता है, लेमन ग्रास है लेकिन उतनी पावरफुल नहीं है, लेकिन सिट्रोनेला ऑयल एक इम्पॉर्टेंट है। और गुड नाइट में क्या होता है,
गुडनाइट में नीम ऑयल, नीम ऑयल भी एक है, वो भी मॉस्किटो को रिपेल करता है। कोई भी सब्सटेंस ऐसा जो कि मॉस्किटो को रिपेल करे, गूगल इफेक्टिव नहीं है। गूगल वगैरह इफेक्टिव, जैसे सेटनेला बताया, बिल्कुल सही बताया उसने, गूगल वगैरह उतना इफेक्टिव नहीं है। तो हमारे लिए और करीब 10-12 आयुर्वेदिक ऑयल हैं, हर्ब्स हैं ऐसी जो कि मॉस्किटोज को रिपेल करती है। तो कोई भी आपका उस वो जो मॉस्किटो को रिपेल करेगा या किल करेगा, रिपेल करने का मतलब समझते हो क्या होता है, जैसे गुड नाइट वगैरह है, ये मारती वारती नहीं है मच्छरों को, क्या करती है लोग मच्छरों को भगाती हैं। यदि आप इसको नहीं काट रहा मच्छर, तो मच्छर भाग के हमें काटेगा। इसलिए मच्छर को जब भी होता है, कोशिश ये करो कि उसको हमें ऐसी प्रोसेस यूज करेंगे हम लोग जिससे कि मच्छर मरे। अब जैसे मच्छरदानी है, मच्छरदानी क्यों नहीं इफेक्टिव हो रही है, क्योंकि मच्छरदानी के अंदर इट इज़ ए फिजिकल बैरियर। आप मच्छरदानी के अंदर लेटे हुए हैं, आप तो बच गए, लेकिन जो दूसरा आदमी है, मच्छर तो भूखा है, उसको तो चाहिए चाहिए ब्लड। आपसे नहीं हुआ तो हमारा ले लेगा, हमारा नहीं लिया तो इनका ले लेगा, वो अपने साइकिल लगभग पूरी कर लेता। लेकिन जो एम ये है कि हमें मच्छर को मारना है, जरूरी नहीं कि इंस्टेंट डेथ हो उसकी। अभी आप लोग कुछ दिनों के बाद में पढ़ेंगे एकदम डिटेल में कि इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, एक्सटर्नल इंक्यूबेशन, इंटरनल इंक्यूबेशन पीरियड वगैरह, तब आपको पता लगेगा कि कैसे हम लोग को प्लान करना होता है टू कंट्रोल द मॉस्किटोज। ठीक, तो आज हमने आपको बहुत छोटा सा ब्रीफ में इसलिए बताया है कि गोरखपुर की जो ओरिजिन है, गोरखपुर का जो फियर फैक्टर है, वो फियर फैक्टर आप उसको अपने मन से निकाल दें। मॉस्किटोज आर स्टिल हेयर, बट अभी अर्बनाइजेशन से हम लोगों ने जो उसकी जो वैरायटी है मॉस्किटोज की, वो थोड़ी सी चेंज हो गई है। आप समझ रहे हैं, हर मॉस्किटो की अपनी क्वालिटी होती है, कोई साफ पानी में ब्रीड करता है, कोई धान खेत में ब्रीड करता है, कोई कंस्ट्रक्शन साइट होती है वहाँ ब्रीड करता है, कुछ मॉस्किटोज ऐसे होते हैं जो कि गंदे पानी में ब्रीड करते हैं, नाले के अंदर ब्रीड करते हैं, कुछ लेक के अंदर ब्रीड करते हैं। यहाँ पे ड्यू टू अर्बनाइजेशन वी हैव चेंज द पैटर्न ऑफ द मॉस्किटोज, दैट इज ऑल्सो हेल्प इन रिड्यूसिंग द जापानीज इन्फेक्शन। दिस इज वॉट आई एम टू से इन शॉर्ट। नाउ आई एम हेयर टू आंसर योर क्वेश्चन, एनीथिंग रिलेटेड विद इन्फेक्शन, कुछ भी पूछ लो। हाँ बोलो। वेरी गुड। अमूमन आप देखोगे जहाँ पे जो बीमारी होती है उसका सॉल्यूशन भी आप लोग देखोगे तो वहीं पर रहती है, लेकिन अभी एज ऑन डेट अपने यहाँ जैसे सेटनेला का जो ऑयल है, वो हम लोग यहाँ पे मास स्केल पे खेती नहीं कर पा रहे। ये हम लोग की इस यूनिवर्सिटी का प्लान है कि हम लोग उसको यहाँ पर खेती करें। क्या होता है कि लोगों का मन का जो विचारधारा होती है उसको बदलना एक मुश्किल काम होता है। जो आदमी गेहूं पैदा करता है वो जिंदगी भर गेहूं पैदा करता रहेगा, इसलिए उसको पढ़ाएंगे, पढ़ा रहे हैं हम लोग सेटनेला के ऊपर खेती करोगे। नॉट ओनली खेती करना है, उसके बाद में उसी क्रॉप खरीदने वाला दूसरा कोई फैक्ट्री वाला हो और वहाँ फैक्ट्री लगे जैसे कि यहाँ पर हो, तो वी आर इन मूड प्लान ऑफ द यूनिवर्सिटी टू इम्प्रूव द कैश क्रॉप इन द जोन देन द अदर व्हीट एंड राइस दीज थिंग्स। यू गॉट द पॉइंट? वेरी गुड। आपका कोई प्लान पॉइंट, कुछ भी पॉइंट हो रिलेटेड?
हम पूछेंगे तो मत कहना। बेटे देयर इज नियरली 12 हर्ब्स पर्पसफुली आई हैव अब्स्टेंड फॉर टेकिंग देयर नेम्स बिकॉज यू विल गेट कंफ्यूज बट मोस्ट कॉमन हर विच एक्ट एज ए रिपेलेंट नॉट एज ए किलिंग एजेंट ठीक है इज सेटिनेला। नाउ आई विल आस्क यू वन थिंग, आप लोगों को मच्छर लगते हैं क्या करते हो आप लोग? देखो ऐसा है, आपने जब इलेक्ट्रिक बैट से आप उसमें मच्छर को मारते हो तो क्या होता है उसका, वो स्टंट हो जाता है, इसलिए जब भी गिरता है उसके चारों उसके जो विंग्स हैं खुल जाते हैं, आपने देखा होगा। आई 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 ठीक है, तो इलेक्ट्रिक बैट से जब मारते हो तो इसका क्या होता है, इट गॉट इलेक्ट्रिक शॉक, इलेक्ट्रिक शॉक लगते क्या होगा, वो उसके सारे विंग्स हैं वो खुल जाएंगे और जमीन पर गिर जाएगा। जो भी स्टंट होता है जिसको झटका लगता है उसको कुछ दिनों में होश आ, कुछ देर में होश आ जाता है। अनटेनलेस जमीन पर पड़ा हुआ मच्छर को आप पैर से नहीं मारोगे तो फिर उसको उठ जाएगा। सिमिलरली जब आप अगरबत्ती जलाते हो, कौन सी होती है, ड्रैगन फैगन अगरबत्ती, उससे भी कम हो जाते हैं मच्छर, होते हैं कि नहीं होते हैं? उसी से अधिकतर कम होते हैं। जब आप लगाते हो तो क्या देखते हो आप लोग? ढेर सारे मच्छर गिर जाते हैं। ये भी सेम है कहानी, दो टाइप के मच्छरों का होता है सब कथा ठीक। एक तो होता है कि उसको स्लोली स्लोली मारना और एक होता है कि उसको सडन शॉक में उसको गिराना, तो गिराने वाले होते हैं। अच्छा ये बताओ तुम लोग, जब अगरबत्ती जलाते हो तो उसमें आपको क्या दिखता है कि नेगेटिव चीज क्या हो रही है? तुम बताओ बेटा, बताओ। धुएं से एलर्जी होती है और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो उसका जो धुआं है वो सीधा हवा में ऊपर उठता चला जा रहा, ऊपर तो मच्छर है नहीं, मच्छर कहाँ पे, एक पर्टिकुलर लेवल तक ठीक है। तो आपको 80% जो उसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो धुएं के स्ट्रीम से ऊपर चलते चले जाते हैं और वेस्ट हो जाते हैं। यदि आप उसके ऊपर कोई कवर लगा दो जिससे उसका धुआं ना फैले, धुआं नीचे आपके लेवल में फैले, तो अधिकतर मच्छरों को उसकी एफिकेसी हम लोग 10 times बढ़ा सकते हैं ठीक। व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग यू इज द ऑब्जर्वेशन ओनली, एनकेफलाइटिस भी स्टार्टेड, इट्स योर ऑब्जर्वेशन विच विल लीड टू एलिमिनेशन ऑफ द वेरियस फैक्टर्स विच कॉजेज द एनकेफलाइटिस। गॉट द पॉइंट? बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम लोग रिसर्च कर ली है, इसके आगे आपको बढ़ना है। जैसे अभी बच्चे ने बोला कि व्हाट आर द वेरियस हर्ब्स प्लांट्स विच एक्ट एज ए रिपेलेंट्स ठीक है, तो वो उसके लिए उनका कैसे वैरायटी उसको यूज करेंगे, कैसे उसकी एफिकेसी बढ़ाना, ये कर।
और एनकेफलाइटिस से रिलेटेड कुछ और अभी वैक्सीनेशन वगैरह के बारे में आपको अच्छे से कुछ मालूम पता है? चलो जब पढ़ाएंगे तब आपको बताया जाएगा कि वैक्सीनेशन रोल ऑफ वैक्सीनेशन इन एनकेफलाइटिस। ठीक, एनीथिंग एल्स? अभी जो बच्चे पैरालाइज हो गए, जिनके मेंटली रिटार्डेड हो गए, उनके लिए क्या हो रहा है? गवर्नमेंट उनके लिए कुछ कर रही होगी? तो गोरखपुर में एक खास बात आप देखोगे, एक आपको वर्ड सुनाई पड़ेगा, सीआरसी, सेंट्रल रिहेबिलिटेशन सेंटर। कुछ चाइल्ड रिहेबिलिटेशन सेंटर भी बोलते हैं उसको, कुछ सेंट्रल रिहेबिलिटेशन सेंटर भी बोलते हैं। ठीक है, ये यहाँ पर उन बच्चों के लिए है जो कि ड्यू टू इनकेफेलाइटिस वो हैव सफर्ड अ लॉट एंड दे आर हैविंग परमानेंट डिसेबिलिटी। तो व्हाट इज द स्पेशलिटी इन द गोरखपुर? एवरी पीएससी दे आर हैविंग इनकेफेलाइटिस वार्ड, एवरी सीएससी दे आर हैविंग ए न्यूनेटल आईसीयू। ऐसा इसके अलावा कहीं और भी किसी भी जगह पे ये नहीं है। पिगरी थिंग वी वर एबल टू रिड्यूस ड्रास्टिकली एंड हार्डली एनी पिगरी, ओपन पिगरी विल सी। माइग्रेटरी बर्ड वी वर नॉट एबल टू डू मच एंड इट, बट इट इज नॉट कॉजिंग प्रॉब्लम नाउ। क्या टाइम हो गया? चलिए 5 मिनट में। क्या होता है कि जब एक एरिया की बीमारी खत्म होती है, ठीक, जब किसी एक एरिया में बीमारी खत्म होती है तो नई बीमारियां चालू हो जाती हैं उस एरिया में। यू गॉट अ पॉइंट? जैसे अभी इस क्लास में कितने बदमाश बच्चे हैं, हाथ खड़ा करें। अच्छा, हम ये हाथ दिखा रहा है, ये बदमाश है। यदि एक आध बदमाश बच्चे को रहता है क्लास में तो ठीक रहता है, बाकी लोग बदमाशी नहीं करते। यदि उसको हटा दें हम तो क्या होगा? 2-4 नए बच्चे और बदमाश बन जाएंगे। उनको भी हटा दें तो 10-12 और बच जाएंगे, क्योंकि ये नेचर की कहानी है। ठीक, तो यहाँ पर इस एरिया में नई नई डिसीज, जो वायरस, जो बीमारी और जगह से काफ़ी रेयर होती हैं, वो यहाँ पे उठना चालू हो गई। समझे? जो बीमारी और जगह पे बहुत ही रेयर हैं, जैसे स्क्रब टाइफस, जैसे लेप्टोस्पायरोसिस, जैसे चिकनगुनिया, जैसे एंटेरोवायरस, तो ये सब आपको स्पेसिफिक टू दिस जोन दे आर स्टार्टेड कमिंग अप। एंड एक बार जो बीमारी इस टाइप की आ जाती है, उसके लिए आप लोगों को अब सोचना है कैसे इसको हमें कंटेन करना है, कैसे इसको हराना है। यदि आप सोचोगे सरकार करेगी, सरकार रखेगी करेगी कि हमने तो उसका वो कर दिया था, एनकेफलाइटिस हुई थी तो उसको हटा दिया, अब तुम लोग करो, तो यू हैव टू बी वेरी अलर्ट, यू हैव टू बी वेरी ऑब्जर्वेंट हाउ टू डील दिस इन्फेक्शंस विच इज कॉजिंग, विच विल कॉज हैवॉक इन फ्यूचर। बिकॉज यहाँ से जो इन्फेक्शन फैलेगा वो पूरे ऑल ओवर इंडिया और पड़ोसी कंट्रियों में जाएगा। एनीथिंग एल्स? ठीक है फिर बच्चों, हम लोग को मिलते हैं। जस्ट गेव यू ग्लिम्स हाउ द एनकेफेलाइटिस मूव फ्रॉम फास्ट साउथ टू दिस प्लेस एंड गॉट एस्टेब्लिश्ड हियर एंड एफर्ट्स वी हैव टेकन टू रिमूव इट। थैंक यू। थैंक यू वेरी मच सर, प्रिंसिपल सर, कुशवाहा सर एंड आवर ऑनरेबल वाइस चांसलर सर टू डिलीवर दिस स्पीच। सर
Sir, so thank you very much, sir, to be here with us to encourage our students to have such knowledge related with Gorakhpur and the related and the diseases prevalent in this area. Thank you very much, sir, to be with us. Thank you.